सो गाइस, अगर आपको 1,45,000 रुपीज में 3080 Ti के साथ एक प्रोडक्टिविटी बेस्ड पीसी बनाना रहेगा तो यश भाई ये पीसी में हम लोग ने क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किए? तो गाइज यहाँ पे हम लोगों ने यूज्ड एंड न्यू सामान को मिक्स करके एक बहुत ही ज्यादा वैल्यू फॉर मनी गेमिंग पीसी प्लस प्रोडक्टिविटी बेस्ड पीसी बनाया है। सीधा स्पेक्स की बात करते हैं तो यहाँ पे हम लोग सीपीयू यूज कर रहे हैं, दैट इज Core Ultra 7 265K। दिस इज वन ऑफ द बेस्ट प्रोडक्टिविटी सीपीयू यू कैन बाय करंटली। जो मदरबोर्ड साथ में पेयर कर रहे हैं दैट इज Z890 प्लस वाईफाई फ्रॉम ASUS TUF। ये बहुत अच्छा मदरबोर्ड है एंड सीपीयू के साथ में बिल्कुल बढ़िया से चलता है, कोई दिक्कत नहीं आने वाली, कोई पावर ड्रॉप इश्यूज नहीं आने वाले। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें कि जो स्टोरेज हम लोग यूज कर रहे हैं दैट इज E100 फ्रॉम क्रूशियल एंड ये अपने बजट के हिसाब से बहुत अच्छा SSD है एंड 1 TB आपके सारे काम को आराम से हैंडल कर लेगा। नेक्स्ट अगर हम लोग रैम की बात करें, यहाँ पे 16x2 32 GB 6000 MHz रैम लगी हुई है। क्रूशियल प्रो की वाइट रैम है एंड एस्थेटिक्स को मैच करने के लिए वो बनाई गई है। पावर सप्लाई की अगर हम लोग बात करें दैट इज 80+ गोल्ड 1050 वाट फ्रॉम कूलर मास्टर, वन ऑफ द बेस्ट मॉड्यूलर पावर सप्लाईज यू कैन बाय करंटली फॉर योर गेमिंग पीसीज। कैबिनेट की अगर हम लोग बात करते हैं दैट इज Antec C5 ARGB वाइट है ये एंड इसमें 7 प्री-इंस्टॉल्ड फैंस आते हैं साथ में। ग्राफिक कार्ड काफी इंटरेस्टिंग है, ये है Inno3D का iChill X4। ये 3080 Ti है। 3080 Ti को आपको पता होगा इसकी परफॉर्मेंस काफी अच्छी होती है। दिस इज डायरेक्टली कंपटीशन विद 5070 Ti इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मेंस एंड अगर आप 40 सीरीज में कंपेयर करो ये डायरेक्टली आपको 4070 Ti सुपर के लेवल की परफॉर्मेंस देता है। 30 सीरीज में 3090 के काफी क्लोज रहता है ये। अगर हम सेम पीसी अगर ब्रांड न्यू बनाने की बात करें तो हम लोग 2,25,000 रुपए के प्राइस टैग पे बात कर रहे हैं अगर हम लोग 4070 Ti सुपर या 5070 Ti के साथ में बिल्ड करना चाहेंगे तो। बट ये पीसी के लिए आपको 2 लाख या 1.5 लाख रुपए भी खर्च नहीं करने हैं, ये आपको मिल जाएगा सिर्फ 1,43,000 रुपीज के अंदर एंड ये सब पे आपको ऑफिशियल वारंटी देखने को मिलने वाली है। सीपीयू पे आपको 2 साल की वारंटी, मदरबोर्ड पे आपको 2 साल की वारंटी, रैम्स पे आपको लाइफ टाइम वारंटी मिलती है, स्टोरेज ब्रांड न्यू है 3 इयर्स की वारंटी आपको मिलने वाली है, पावर सप्लाई आपका 8 इयर्स की वारंटी मिलने वाली है एंड जो कैबिनेट भी है ना उसके अंदर आपको 1 साल की वारंटी मिलने वाली है। सो ये सब के साथ में ये बहुत ही सॉलिड डील हो जाती है एंड अगर ये पीसी भी आप बाय करना चाहते हो तो levipc.com पे ये पीसी अवेलेबल है। ओके गाइस, तो अगर आपको ये पीसी बाय करना रहेगा तो यश भाई का नंबर मैंने पिन कमेंट में दे दिया है, आप लिबियो पीसी से ये पीसी बाय कर सकते हो।